नमस्कार मित्रों, हमारी भारतीय संस्कृति में आयुर्वेद का अति महत्व है, क्योंकि हमारा आयुर्वेद विश्व की मानव जाति के लिए वरदान रूप है। क्योंकि अलग अलग रोगों को हम भिन्न भिन्न चिकित्सा पद्धति से कैसे ठीक कर सकते हैं, यह उल्लेख हमारे आयुर्वेद में बताया गया है। इनमें से एक चिकित्सा पद्धति है धूम्रपान चिकित्सा पद्धति। धूम्रपान चिकित्सा पद्धति से हम कई प्रकार के रोगों से बच सकते हैं। इनमें से हम आज बात करेंगे सर्दी, खांसी, गले में खराबी, तनाव, ऐसे रोगों से हम मुक्ति कैसे पा सकते हैं, यह आज मैं बताऊंगा। धूम्रपान चिकित्सा में सर्दी खांसी के लिए जो हम धूम्रपान बनाने वाले हैं, इनमें जरूरी जो चीजें हैं, जो समीर है, वह मैं आपको बताता हूँ। एक किलो शुद्ध गूगल, 50 ग्राम तेजपत्ता, 50 ग्राम कटेरी, 20 ग्राम कपूर, 50 ग्राम शंखपुष्पी, 50 ग्राम आंकड़ा, 400 ग्राम गाय का गोबर और 50 ग्राम अजवाइन पान। गूगल और गाय के गोबर को ऐसे कूट लेना है और तेजपत्ता, कटेरी, शंखपुष्पी, आंकड़ा, अजवाइन पान, इन सब के छोटे छोटे कटिंग करना है और कपूर का पाउडर बना के इन सब को एक साथ मिला देना है। अब ये धूप धूम्रपान के लिए तैयार है। अब यह करना कैसे है, हम धूम्रपान कैसे कर सकते हैं, कैसे करेंगे, यह आपको बताऊंगा। खांसी और गले में खराबी के लिए धूम्रपान मुख से करना है। मुख से हम धूम्रपान कैसे करेंगे? अगर आपके पास ऐसी कोई चीज है तो यह चीज आप मुख से ऐसे रखेंगे मुंह पर और ऐसे धूम्रपान कर सकते हैं। अगर आपके पास यह चीज नहीं है तो आप हाथ को ऐसे मोड़ के भी नली बना सकते हैं और धूम्रपान कर सकते हैं। सर्दी के लिए नाक से धूम्रपान करना है। इनसे हम सर्दी खांसी से बच सकते हैं। अगर हो गई है तब भी हम इससे छुटकारा पा सकते हैं। मैंने कई पेशेंट को यह सजेस्ट किया और सबने यह प्रयोग किया और फीडबैक दिया कि यह प्रयोग करने से सर्दी खांसी जुकाम में आराम मिलता है। और दूसरी बात, यह प्रयोग करने के साथ हमारे घर के वातावरण की भी शुद्धि होती है और वातावरण पवित्र बना रहता है और वातावरण में जो विषजन्य कीटाणु है उसका नाश होता है। आप भी यह प्रयोग करके देखें, स्वस्थ रहेंगे। हमारे आयुर्वेद को पुनर्जीवित करें। इस विचार के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।